बस अपनी इच्छा मुझे बताओ। हे नारायण, हे श्याम, मेरी दो इच्छाएं हैं। पहली इच्छा, मेरी देह को आपके हाथों से अग्नि मिले, और दूसरी इच्छा, मैं महाभारत का युद्ध देखने आया था, अतः मैं वो युद्ध देखना चाहता हूँ। वत्स, तुम्हारी दोनों इच्छाएं पूर्ण होंगी। तुम्हारे इस शीश का कभी अंत नहीं होगा, युगों युगों तक ये पूजित होगा। भक्त तुम्हारे दर्शन करेंगे और तुम्हें श्याम नाम से जाना जाएगा।